क्या आपने कभी ऐसा पक्षी देखा है जो अपनी पूरी जिंदगी जमीन पर उतरे बिना आसमान में बिताता हो? इस पक्षी का नाम है कॉमन स्विफ्ट और ये महीनों नहीं बल्कि सालों तक हवा में उड़ता रहता है। स्विफ्ट हवा में ही खाता है, पीता है और सोता भी है। ये अपने शिकार को हवा में पकड़ता है और हवा में ही अपनी आंखें बंद करके सो जाता है। इसकी स्पीड करीब 170 किलोमीटर प्रति घंटा तक होती है और वैज्ञानिकों ने ट्रैक किया कि एक स्विफ्ट लगातार 10 महीने तक बिना उतरे उड़ता रहा। सोचिए, एक जिंदगी जो पूरी तरह आजाद है, ना ठहरना ना रुकना, बस उड़ना। स्विफ्ट सच में आजादी की पहचान है। ऐसे ही अद्भुत नेचर फैक्ट्स के लिए वंडर वेव्स हिंदी को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें।